हेलो फ्रेंड्स, मैं मदन तिवास्कर, आपका प्रैक्टिकल गुरु वंस अगेन। आपको आपकी लेथ मशीन क्लीन कैसे की जाती है वो तो अब आपने मेरे इसके पहले वीडियो में आपने देखा होगा। इसके बाद में इसको ऑयलिंग कैसे की जाती है, उसके पहले भी एक स्टेप होती है क्लीनिंग की, वो कैसे की जाती है वो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ओके, और इट्स माई रिक्वेस्ट टू यू, प्लीज़ ये वीडियो देखने के बाद आप इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। सो लेट्स स्टार्ट फ्रेंड नाउ। सो फ्रेंड, ये आपका बेड है आपकी मशीन का। एक एंड से हम लोग शुरू करेंगे, फ्रॉम दिस एंड टू द लास्ट एंड। ओके फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा इस पर ये केरोसिन है जिसको हम लोग यूज़ कर रहे हैं बेड साफ़ करने के लिए, बेड क्लीन करने के लिए अच्छे से। यूज़ सम क्लीन क्लोथ, एक अच्छा सा साफ़ सुथरा कपड़ा यूज़ कीजिए जिसकी वजह से आपका बेड शाइन करे। क्योंकि फॉर द ड्यूरेबिलिटी ऑफ आवर मशीन्स वी शुड कीप इट क्लीन। तो हम लोग यहाँ पर भी थोड़ा सा केरोसिन अप्लाई करेंगे जिसकी वजह से हमारा बेड क्लीन हो जाए अच्छे से, विथ यूजिंग सम गुड एंड क्लीन क्लोथ, एक अच्छे साफ़ सुथरे कपड़े के साथ। ये अभी हमने हमारा क्रॉस स्लाइड इस तरफ ले लिया टूवर्ड्स दिस डायरेक्शन। बिफोर स्टार्टिंग वर्क हम लोग ने रोज़ हमारी मशीन क्लीन करना ज़रूरी है फॉर द ड्यूरेबिलिटी ऑफ आवर मशीन्स। ये फिर से मैंने थोड़ा सा केरोसिन यहाँ अप्लाई किया ऑन द बेड, क्योंकि हमारा जितना बेड जो है फ्रिक्शन लेस रहेगा उतना हमें काम करने में भी आसानी होगी और हमारा काम जो है वो स्पीडली जल्दी हम लोग कर पाएंगे। बिकॉज जितना ज़्यादा फ्रिक्शन रहेगा उतनी बेड एंड द फ्रिक्शन बिटवीन कंपाउंड स्लाइड विल बी मोर, ज़्यादा रहेगा, जिसकी वजह से काम करने में हमें ज़्यादा वक्त लगेगा, समय लगेगा। सेम मैं इधर भी करने जा रहा हूँ ऑन दिस कंपाउंड स्लाइड। इस कंपाउंड स्लाइड पर भी वही ऑपरेशन मैं कंटिन्यू करने जा रहा हूँ। एक क्लीन क्लॉथ यूज़ करने जा रहा हूँ। ओके, सो व्हाट आई विल डू नाउ, अभी मैं इसका रिकमेंडेड जो ऑयल है फॉर द लुब्रिकेशन, फ्रिक्शन इसका लेस करने के लिए मैं ऑयल यूज़ कर रहा हूँ। ओके, इन दिस वे मैं मेरा क्रॉस लाइट जैसे जैसे मैं मेरी तरफ मूव करता हूँ, ऑयल भी जितना ज़रूरी है ऑयल उतना उसके गैप में, मीन्स द गैप बिटवीन द कंपाउंड स्लाइड एंड द बेड ऑफ अ कंपाउंड स्लाइड, एक्स्ट्रा ऑयल में क्लीन कर रहा हूँ जो ज़्यादा का है, ज़रूरत जिसकी नहीं है। सेम थिंग मैं इधर यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पर भी मैंने पहले केरोसिन यूज़ करूँगा, थोड़ा सा कॉटन क्लॉथ यूज़ कर रहा हूँ जो कि सॉफ्ट होता है। साथ में अभी ये ऑयल पोर कर रहा हूँ। वंस अगेन सेम ऑपरेशन, ये कंपाउंड स्लाइड में आगे की तरफ मूव कर रहा हूँ। सो यू आर वॉचिंग, आप देख रहे हैं कि जितना ज़रूरत है उतना ऑयल ये एब्जॉर्ब कर रहा है अंदर की तरफ। एब्जॉर्ब मीन्स यूज़ कर लेगा, एंड जो रिमेनिंग है वो एक्स्ट्रा बाहर जो है उसको हम लोग क्लीन कर लेंगे।
सेम थिंग विद दिस ऑल्सो। यहाँ थोड़ा सा मैंने ये पोर कर दिया केरोसिन, कॉटन क्लॉथ से इसको क्लीन कर लिया। एंड नाउ आई एम गोइंग टू पोर द रिकमेंडेड ऑयल। ये हो गया, जिससे मेरा क्रॉस स्लाइड एंड कंपाउंड स्लाइड बोथ विल बी मूव फ्रीली। इसे मैं जिगजैग पोजीशन में मैंने इसको ऑयल को पोर किया ऑन दिस पोर्शन। क्यों? क्योंकि मुझे इस तरफ भी ऑयल चाहिए और इस तरफ भी ऑयल चाहिए। देख रहे हैं आप, ऑयल जितना ज़रूरत है वो पूरा का पूरा फेस कवर कर रहा है वो। सेम थिंग इज़ हैपनिंग हियर ऑल्सो। ये तो हो गया फॉर बेड क्लीनिंग, बेड ऑयलिंग सॉरी। एंड यहाँ पे कुछ जगह दी हुई है जहाँ पर आपको ऑयलिंग करना है। मीन्स थ्रू आउट द डे, या फिर बहुत ज़्यादा वर्क है, काम है, तो ट्वाइस अ डे आप इसे क्लीन कर सकते हैं एज़ योर रिक्वायरमेंट, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है। अलग अलग मशीन्स पे अलग अलग जगह रहती हैं ऑयलिंग करने की। जितनी भी जो जगह है, सारी की सारी जगह मशीन्स की जहाँ जहाँ ऑयलिंग करने की ज़रूरत है वहाँ आप ऑयल कीजिए। द मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्लेस इज़ आपका बेड, जो कि थ्रू आउट डे ट्रू एंड फ्रो होते रहता है, आगे पीछे होते रहता है, जिसकी वजह से सबसे ज़्यादा वियर एंड टियर आपका बेड होता है। एंड फॉर लॉन्ग लास्टिंग, ज़्यादा दिन तक चले, ड्यूरेबिलिटी की रहे, इस वजह से आप इसको डेली आप क्लीन करके एटलीस्ट बेड एंड ईच एंड एवरी पार्ट्स ऑफ योर मशीन यू शुड बी क्लीन। एंड यू शुड ऑयल इसको, जैसे इसके गियर्स हैं, आप देख रहे हैं यहाँ गियर है, इस पर मैं ऑयल पोर कर रहा हूँ। जिससे आपका मशीन भी साउंड लेस करेगा। जो भी जहाँ जहाँ भी दिया गया है, अदर दैन दिस, इन दिस पोर्शन यहाँ गियर है, यहाँ पे एक कैप दिया हुआ है जहाँ आप ऑयलिंग कर सकते हैं। सो आपके मशीन में जहाँ जहाँ दिया है वहाँ ऑयलिंग करने के लिए जगह, वहाँ आपको ऑयलिंग करना है। So thank you friends for watching this video. Once again, do like, comment, share and subscribe also, and have a good day and nice day. Thank you.